नुक्ते की बात, बहुत ज़्यादा मरीज ऐसे होते हैं कि वो कहते हैं डॉक्टर साहब मुझे बहुत ज़्यादा खांसी होती है। जब वो खांसी करते हैं तो बड़ी तकलीफ़ होती है, यानी बड़ी मुश्किल से वो खांसी करते हैं। खुशक खांसी एक बड़ी तकलीफ दे बीमारी है। खुशक खांसी के हवाले से एक बहुत ज़्यादा मशहूर दवाई है ड्रोसरा। खुशक खांसी हो तो ड्रोसरा 30 पावर में सुबह दोपहर शाम भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या रोसड़ा 200 रोजाना लें तो बड़े मज़े से जो खुशक खांसी के मसले होते हैं वो ठीक हो जाते हैं। बहुत शुक्रिया।